स्वराज एक्सप्रेस देख रहे हैं आप। बुलेटिन में आपके साथ मैं हूँ वैश्विक खबरों की शुरुआत करेंगे। दुर्ग फिरोजपुर 2 घंटोदय एक्सप्रेस का आज रायपुर स्टेशन से शुभारंभ किया गया। इस अवसर पर केंद्रीय रेल राज्य मंत्री राजेंद्र गोहाई और मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ने हरी झंडी दिखाकर इसको रवाना किया। कार्यक्रम में सांसद रमेश बैस, राज्यसभा सांसद छाया वर्मा, विधायक श्री चंद्र सुंदरानी, महापौर प्रमोद दुबे भी मौजूद रहे। आपको बता दें कि साल 2016 के बजट में अंत्योदय एक्सप्रेस ट्रेन की घोषणा की गई थी और 2 साल बाद इसके संचालन की अनुमति मिली। गरीब मध्यम वर्गीय लोगों की सुविधा के लिए चलने वाली इस ट्रेन को श्रमिक दिवस के दौरान शुरू किया गया है। मौके से जायजा लिया हमारे संवाददाता वैभव शिव पांडे ने। छत्तीसगढ़ वासियों को बड़ी सौगात मिल गई है। आज से गरीबों के लिए अंत्योदय एक्सप्रेस की शुरुआत हो गई है। ये वो ट्रेन, बेहद खूबसूरत ट्रेन जिसकी शुरुआत हुई है 1 मई से जो है इस ट्रेन का शुभारंभ हुआ है यहाँ पे। और केंद्रीय रेल राज्य मंत्री राजेंद्र गोहाई, मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह की तरफ से इस ट्रेन का शुभारंभ किया गया है। गरीबों के लिए चलने वाली ये ट्रेन दुर्ग से फिरोजपुर तक के चलेगी। दिल्ली होते हुए पंजाब के फिरोजपुर से ट्रेन पहुंचेगी और ट्रेन का ये इंजन जहाँ पे इस वक्त आप देख पा रहे हैं कि पूरी तरह से ट्रेन जो है ऐसा इनका लुक दिया गया है कि गरीब जो यात्री हैं उनको ये आभास न हो कि वो एक सामान्य ट्रेन में सफर कर रहे हैं। और पहले दिन जब इस ट्रेन की शुरुआत हुई तो इसे बहुत ही बेहतरीन तरीके से सजाया गया। और आप जैसी तस्वीर में हम आपको दिखा पा रहे हैं कि किस तरीके से इस ट्रेन को बनाया गया है। निश्चित तौर पे इस ट्रेन में सफर करने वाले तमाम यात्रियों को ये लगेगा कि वो एक एसी कोच की जो ट्रेन होती है, एसी ट्रेन जो होती है पूरी तरह से, उसमें वो जो सफर करते हैं इस तरीके से। आप अगर राजधानी एक्सप्रेस में यात्रा किसी ने की होगी तो उस तरीके से जो है इसे दिखाने की कोशिश जो है की गई है। और ये पूरी तरह से अनारक्षित है, यानी कि रिजर्वेशन नहीं है इसमें। कोई भी यात्री जो है बिना जो है आरक्षण के जो है इसमें सफर कर सकते हैं। मैं अंदर बोगी में आपको ले आया हूँ और ये आप देखिए नई ट्रेन जब होती है तो किस तरीके से होती है। ये अनारक्षित तमाम ऐसी बोगियां हैं, 16 बोगी है कुल इस पे, और वो बिना रिजर्वेशन के इसमें आप यात्रा कर सकते हैं। महज 350 रुपए में दिल्ली तक का सफर, दुर्ग से दिल्ली तक का सफर महज 350 रुपए में होगा और फिरोजपुर पहुंचने के लिए आपको 450 रुपए देने होंगे। तो अगर आप सामान्य कोच में सफर करते हैं और एहसास आपको होगा कि जैसे आप स्लीपर में हैं, या फिर आप ये भी अनुभव कर पाएंगे कि एसी जो कोचेस होते हैं वो भी कैसे होते हैं। इसमें कुछ खास बातें और है, जैसे कि बताया गया है कि इसमें प्यूरिफायर वाटर है वो आपको मिलेंगे। इसके अलावा बायो टॉयलेट है। तो इस तरीके से तमाम सुविधाओं को ध्यान में रखा गया है। मतलब गरीब यात्री जिनको लगता है कि वो भी एसी बोगी में सफर करे या फिर इस तरह के राजधानी एक्सप्रेस में वो सफर करें, उस तरीके से अगर वो सफर नहीं कर पा रहे हैं तो अब वो ऐसे अंत्योदय एक्सप्रेस में वो बैठ के आरामदायक सफर जो है दिल्ली और फिरोजपुर तक का सफर तय कर सकते हैं। और आज से इस ट्रेन का जो है शुभारंभ हो गया है। तो अब छत्तीसगढ़ वासियों को एक बड़ी सौगात जो है रेल मंत्रालय की तरफ से दिया गया है और केंद्रीय रेल राज्य मंत्री राजेंद्र गोहाई खुद यहाँ पे छत्तीसगढ़ पहुंचकर मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह की मौजूदगी में प्रदेशवासियों को ये सौगात देकर गए हैं। यानी कि एक बेहतरीन ट्रेन की शुरुआत आज छत्तीसगढ़ से हो रही है गरीबों के लिए। कैमरामैन प्रकाश के साथ वैभव शिव पांडे, स्वराज एक्सप्रेस, रायपुर। दुर्ग फिरोजपुर छत्तीसगढ़ अंत्योदय एक्सप्रेस का शुभारंभ का ये अवसर और इस अवसर में उपस्थित हमारे मित्र केंद्रीय रेल राज्य मंत्री राजेंद्र गोहाई जी, इनका मैं छत्तीसगढ़ के 2.5 करोड़ जनता की ओर से स्वागत करता हूं। आप सब की ओर से स्वागत करता हूं। एक बार ताली बजा के स्वागत करेंगे हमारे केंद्रीय मंत्री जी का, जो दिल्ली से चल के जहां आए हैं।